कफ व एसिडिटी के लिए सत्कर्म में एक क्रिया की जाती है जिसको कहते हैं कुंजल क्रिया। कुंजल क्रिया इतनी अद्भुत है, जो जितना भी हमारे फेफड़ों में गले में कफ जम जाता है जुखाम होने के बाद या जुखाम हो जाता है, तो ऐसे में अगर आप कुंजल क्रिया करते हैं तो आप कंठ से लेके स्टमक तक की पूरे उसको भाग को क्लीन कर लेते हैं, शुद्ध कर लेते हैं। उससे आपके सर्दी जुखाम अस्थमा श्वास की प्रॉब्लम या जिनको भी एसिडिटी बहुत ज़्यादा रहती है, अक्सर शादी पार्टियों में खा के आते हैं और अगले दिन बहुत ज़्यादा एसिड बन जाता है, तो उस केस में आपने ये कुंजल क्रिया परफॉर्म करनी है। इसमें क्या करना है, आपने 8 से 10 गिलास गुनगुना पानी करना है पीने लायक, और उसमें सेंधा नमक डालना है 1 से चम्मच। और जिनको हाई ब्लड प्रेशर ज़्यादा रहता है उस केस में ये ना करें। हार्ट डिजीज़ है प्लीज़ उसमें भी इस क्रिया को परफॉर्म ना करें। अब देखते हैं हम इसको करते कैसे। आपने पानी लेना है, एक मग ले ले, नाखून आपके कटे हुए होने चाहिए और धीरे धीरे आप पीना चालू करेंगे। नमक मैंने इसमें डाल दिया था और ज़्यादा गुनगुना गर्म पानी भी ना हो, पीने लायक। अब इसको ऐसे उकड़ो बैठना, आपने ऐसे नहीं बैठ पाते तो स्टूल ले लीजिए ताकि आपका उस पे पेट पे दबाव रहे, पानी नीचे ना जाए। अब पानी पीना चालू करता हूं मैं। इसमें आप जितना पानी पिएंगे उतना ही लाभ मिलेगा। कई 2 गिलास 3 गिलास पानी पीकर ही करने लगते हैं, तो ऐसे में प्रेशर ज़्यादा आता है, पानी बाहर नहीं निकल पाता, जिससे लाभ नहीं मिलता है। आपने पानी का टेस्ट नहीं देखना, पानी को गटकते रहना। स्टार्टिंग में जब आप करते हैं तो 3-4 गिलास में आपका हो सकता है पानी अपने आप में बाहर आएगा, बैक मारेगा तो अंदर से अपने आप सारे मल को निकाल के लेके आएगा। ये मैंने पानी पी लिया है। अब हमने इतना खड़ा होना है, ये ऐसे एक हाथ पेट के ऊपर रहेगा, पेट को दबाएंगे, दूसरा हाथ मुंह में डालेंगे, बीच वाली 2 उंगली ये पैर को ऊपर रख लूं। इसके बाद आपने मुंह को वॉश नहीं करना है, स्नान नहीं करना है, सिर्फ आपने तौलिए से मुंह को पोंछ लेना है। और एक बार में पूरा अंदर से साफ नहीं होता है तो दूसरी बार आप 2-4 गिलास पानी पी करके इसको निकाल सकते हैं। बहुत ही अद्भुत क्रिया है जो कि वात पित्त कफ तीनों को ही बैलेंस करने वाली क्रिया है। इसको गज करनी क्रिया भी कहते हैं। जैसे हाथी क्या करता है, पानी पी के और सारे पानी को बाहर कर देता है, ठीक इसी तरह से भी इसमें भी हम ऐसे परफॉर्म करते हैं। तो सावधानी जरूर बरते, योग नेचुरोपैथी को अपनाओ और यही है, इसी से ही हमारे चाहे कफ संबंधी प्रॉब्लम हो, माइग्रेन रहता है, इन सब चीज़ों में ये अद्भुत कारगर है, बहुत लाभदायक है। करके देखिए। सीजन जब चेंज होता है तो विशेष तौर पर हमें शोधन की क्रियाएं करनी चाहिए और साथ में हमें उपवास करना चाहिए। तो इसी सीरीज में ही हम अब नवरात्रे शुरू होने जा रहे हैं,
तो हम नवरात्रि में 10 डेज डिटॉक्सिफिकेशन रखेंगे। तो जो भी इसको करना चाहे वो ज्वाइन करे, अपना रजिस्ट्रेशन करा ले। ओम शांति, थैंक यू।